बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम दिलौर ख़ान है, बिलोंग टू गुवाहाट। और ये मैंने फेसबुक पे इस पेज के बारे में और साथ ही ये सुना था कि रावलपिंडी में CPT सेंटर है, वहाँ पर डॉक्टर आमिर शहजाद साहब हैं। मुझे बहुत अरसे से ये तकलीफ़ थी, कमर दर्द, घुटनों में और sciatica एक किस्म की वो थी। लेकिन यहाँ पे आकर मुझे 70 से 80% तक मुझे अफाका हुआ है। और तमाम दोस्तों, तमाम भाइयों से मशवरा है कि वो बग़ैर दवाई और ऑपरेशन की ये इलाज होता है और इनसे बचें, ऑपरेशन और दवाइयों से बचें और यहाँ पे आकर अपना इलाज करवाएं। शुक्रिया जी।